তুহিন, অ্যাসিস্ট্যান্ট প্রফেসর অফ প্রগতি কলেজ, দাগাপুর, শিলিগুড়ি। টুডে আই ওয়ান্ট টু ডিসকাস অ্যাবাউট ওয়ার্ক ম্যানেজমেন্ট অফ ওয়ার্ক ইউনিট, ওয়ার্ক এডুকেশন কা ইয়ে ইউনিট ফোর হ্যায়। ফোর কা ফোর শুরু কর দিয়া থা পহলে দিন, ইয়ে উসকে বাকি কা হিসা হ্যায়। তো ম্যানেজমেন্ট অফ ওয়ার্ক ইউনিট, তো ওয়ার্ক এডুকেশন মে জো কাম হাম লোগ করতে হ্যায়, সারা কাম জো হাম লোগ করতে হ্যায় ওয়ার্ক এডুকেশন মে, সব কাম কে পিছে কুছ স্পেসিফিক অবজেক্টিভ রহতা হ্যায় অর রহতা হ্যায়, মিনিংফুল হতা হ্যায় ও কাম, স্পেসিফিক অবজেক্টিভ রহতা হ্যায় অর মিনিংফুল হতা হ্যায় অর এডুকেশনাল সিগনিফিকেন্স ভি রহতা হ্যায় উস কাম মে। তো উস কাম সে কুছ কুছ এডুকেশনাল কুছ চিজ কুছ সিখনে কা এক জাগা রহনা চাহিয়ে জব হাম লোগ ইয়ে কাম সিলেক্ট করতে হ্যায়। তো ইয়ে ইয়ে সারা চিজ কো দিমাগ মে রাখ কে হি ও ওয়ার্ক হাম লোগ সিলেক্ট করতে হ্যায়। তো ইসিলিয়ে ক্যা হ্যায় ওয়ার্ক এডুকেশন কা হর এক কাম কে কাম এক প্রোজেক্ট কে জেসা ট্রিট কিয়া জাতা হ্যায়, ক্যুঁকি ইয়ে কুছ কন্ডিশন কো ফুলফিল করতা হ্যায়। জেসে ইসকে পিছে সবসে বড়া চিজ হ্যায় বহুত সারা অবজেক্টিভস রহতা হ্যায় ইসকে পিছে, ইয়ে কাম কে পিছে। তো তো ক্যা হ্যায় আজ ইয়ে তো এসে বোলনে সে আচ্ছা লাগতা হ্যায় ম্যানেজমেন্ট অফ প্রোজেক্ট ইউনিট, হ্যাঁ বোল সকতে হ্যায় হাম লোগ। তো মেনলি জো বাত বোল রহা হুঁ মে, ওয়ার্ক এডুকেশন কা হর এক কাম কো এক প্রোজেক্ট কে জেসা ট্রিট কিয়া জাতা হ্যায়। তো আজ হাম লোগ ছ পয়েন্ট কো ডিসকাস করেঙ্গে। তো পহলে আতা হ্যায় সিলেকশন অফ ওয়ার্ক ইউনিট, উসকে বাদ আতা হ্যায় বাজেটিং, উসকে বাদ আতা হ্যায় প্ল্যানিং, উসকে বাদ আতা হ্যায় টাইম অ্যালোকেশন, উসকে বাদ ক্যা হ্যায় মেটেরিয়ালস অ্যান্ড ইকুইপমেন্টস, অর লাস্ট পয়েন্ট হ্যায় ডিসপোজাল অফ ফিনিশিং প্রোডাক্ট। ইয়ে ছ পয়েন্ট কো লেকে সিক্স পয়েন্ট কো লেকে হাম লোগ বাত করেঙ্গে আজ, ঠিক হ্যায়। তো পহলে আতা হ্যায় সিলেকশন অফ ওয়ার্ক ইউনিট। তো সিলেকশন অফ ওয়ার্ক ইউনিট কে ইউনিট মে কুছ তিন চিজ ধ্যান মে রাখনা হ্যায়, এক কাম কো সিলেক্ট করনে কে পিছে তিন চিজ কো দিমাগ মে রাখনা হ্যায়। এক হ্যায় ইস কাম কে পিছে অবজেক্টিভস তো রহনা চাহিয়ে, এডুকেশনাল ভ্যালু রহনা চাহিয়ে, কাম জব সিলেক্ট করেঙ্গে ও উস কাম কে পিছে এডুকেশনাল ভ্যালু রহনাই চাহিয়ে। তিসরা জো হ্যায় উসকা ইকোনমিক্যাল ভ্যালু রহনা চাহিয়ে, অর এক চিজ হ্যায় জো সোশ্যালি ইউজফুল হোনা চাহিয়ে, জো সোসাইটি কে কাম মে আয়ে, এসা এসা চিজ জো হামলোগ প্রোডাক্ট জো প্রোডাকশন জো হোগা ও সোসাইটি ইউজ কর সকে, ये ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। दूसरा चीज़ है इसके पीछे कुछ एम्स रहेगा, कुछ एम्स के एम्स रहेगा, कुछ ऑब्जेक्टिव्स रहेगा। तीसरा जो चीज़ है उसके अंदर एडुकेशनल वैल्यू रहेगा और इकोनॉमिकल वैल्यू रहेगा। ये तीन पॉइंट बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उसके साथ जब हम लोग काम सिलेक्ट करेंगे तो क्या है, देखो वर्क एडुकेशन में दो स्टेज है, एक है क्या बोलूँ एक्सपोजर स्टेज है, एक दूसरा है इन्वॉल्वमेंट स्टेज। एक्सपोजर स्टेज है सिक्स टू एट के लिए, सिक्स टू एट के बच्चे लोगों के लिए एक्सपोजर स्टेज है। इसमें क्या है, ज़्यादा काम करके नहीं देखेगा, ये देख देख के सीखेगा छोटा छोटा काम, जैसे पेपर कटिंग, कुछ कटिंग पेस्टिंग, कुछ पेपर फोल्ड करके कुछ बनाना, या कुछ वेस्ट मटेरियल को लेके कुछ करना, ये सब एक्सपोजर स्टेज में होता है। और इन्वॉल्वमेंट स्टेज में क्या है, वो खुद काम करके कुछ सीखेगा, वो नाइन टू टेन के लिए है। तो ये दो चीज़ दिमाग में रख के वर्क सिलेक्ट करना है, ये कौन सा एज के बच्चे लोगों के लिए हम लोग ये सिलेक्ट कर रहा है वर्क। इसके बाद जो है जब हम लोग किसी भी वर्क को सिलेक्ट करेंगे उसके लिए जो मटेरियल चाहिए, हैं जो रॉ मटेरियल जो चाहिए वो आसपास मिलना चाहिए। अगर हम लोग सोच रहे हैं जूट से कुछ बनाएंगे, लेकिन हम लोग ऐसे जगह में है जहाँ जूट मिलता ही नहीं है, तो जूट से हम लोग क्या बनाएंगे, हैं। तो ऐसे जो सिलेक्शन मिट्टी से बनाएंगे, तो मिट्टी से कुछ काम करने के लिए जो मिट्टी चाहिए, वो मिट्टी अगर नहीं मिल रहा है एक जगह में, तब तो मुश्किल हो जाएगा। मतलब
ये गांव में है स्कूल या किसी अर्बन एरिया में है स्कूल, रूरल एरिया का स्कूल है या अर्बन एरिया का स्कूल है, ये दिमाग में रख के प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करना है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो है प्रोजेक्ट सिलेक्ट, प्रोजेक्ट में काम कौन करेगा, स्टूडेंट करेंगे, स्टूडेंट करेगा, तो स्टूडेंट के साथ डिस्कस करके ये प्रोजेक्ट सिलेक्ट करना है। मतलब सिलेक्शन ऑफ वर्क यूनिट में यही मेन चीज़ है, जो स्टूडेंट के साथ डिस्कस करना है, डिस्कस करके हम लोगों को डिसाइड करना है कौन सा प्रोजेक्ट लेंगे। तीसरा जो है, दूसरा जो है, ये जो काम हम लोग करेंगे वो काम के करने के लिए जो मटेरियल चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए, वो आसपास मिलना चाहिए। तो ये दो चीज़ दिमाग में रख के ये काम करना है। और तो बताया, इसके इकोनॉमिकल वैल्यू होना चाहिए, इसको इसके पीछे कुछ एम्स और ऑब्जेक्टिव रहना चाहिए, इसके एडुकेशनल वैल्यू रहना चाहिए, सोशली यूज़फुल होना चाहिए। तो सेकेंड पॉइंट में आता हूँ, बजटिंग। सेकेंड पॉइंट जो है वो है बजटिंग। प्रोजेक्ट सिलेक्शन के बाद सेकेंड जो आ रहा है वो है बजटिंग। क्योंकि एक चीज़ सबसे बड़ा, सबसे इम्पोर्टेंट है जो है, अगर जो प्रोजेक्ट हम लोग सिलेक्ट किया तो वो प्रोजेक्ट को करने के लिए बहुत रुपया खर्चा हो रहा है, लेकिन हमारे पास उतना रुपया नहीं है, स्कूल उतना रुपया प्रोवाइड नहीं कर पाएगा, तो वो प्रोजेक्ट सिलेक्ट करने का कोई मतलब ही नहीं रहता है। तो ऐसा कुछ चीज़ है जो हम लोगों का कितना रुपया के अंदर हम लोग ये काम कर सकते हैं, ऐसे दिमाग में रख के जितना कम रुपया से हम लोग काम कर सकते हैं, कम खर्चा करके, उतना ही दिमाग, जैसे जितना ज़्यादा वेस्ट मटेरियल को यूज़ करके हम लोग काम कर सके उतना अच्छा है, लेकिन फिर भी खर्चा होता है, वेस्ट मटेरियल को लेके काम करने से भी खर्चा होता है। तो ऐसा कुछ बहुत खर्चा ना हो ये दिमाग में रखना है। दूसरा, बजटिंग में जो है कितना रुपया खर्चा हो रहा है टोटल, वो देखना है, ये रुपया कहाँ से आएगा, ये रुपया कैसे खर्चा होगा, कौन क्या क्या चीज़ खरीदेगा, कौन इसका हिसाब रखेगा, ये सब बजटिंग के अंदर आता है। और एक चीज़ है बजटिंग के अंदर, ये जो प्रोडक्शन होगा, ये प्रोडक्शन होने के बाद इसको मार्केटिंग भी करना है, इसको बेचना भी है, बेच के कितना रुपया आएगा ये भी देखना है। तो ये सारा चीज़ बजटिंग के अंदर आ जाता है। और इसके बाद थर्ड जो आता है वो प्लानिंग, मतलब बजटिंग के अंदर ही प्लानिंग आ जाता है, लेकिन बजटिंग बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है बोल के इसको अलग पॉइंट करना पड़ता है। तो थर्ड पॉइंट जो आता है वो है प्लानिंग। थर्ड पॉइंट जो है वो प्लानिंग है। प्लानिंग क्या है, प्लानिंग एक साइंटिफिक वे से प्लानिंग करना है। मतलब ये प्लानिंग टीचर अकेला बैठ के या दो तीन टीचर मिल के करेगा, ऐसा नहीं है। ये प्लानिंग जो है, ये स्टूडेंट के साथ बैठ के डिस्कशन के तरीके से, डिस्कशन करके ये प्लानिंग करना है। ये प्रोजेक्ट जो लिया गया है, तो फर्स्ट जो है प्रोजेक्ट जो लिया गया है उसका नाम क्या होगा, ये क्या, कौन सा प्रोजेक्ट है, ये क्ले मॉडलिंग है या कोई वेस्ट मटेरियल को यूज़ करके कोई डेकोरेटिव सामान बनाने का प्रोजेक्ट है, ऐसा कुछ हाँ। तो प्रोजेक्ट का नाम पहले डिसाइड किया जाएगा, दूसरे बाद उसके बाद डिसाइड किया जाएगा ये प्रोजेक्ट जो है, ये प्रोजेक्ट का मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या है, क्यों ज़रूरी है ये प्रोजेक्ट करना हाँ। ये दो चीज़ को डिस्कस करना है। उसके बाद ये जो प्रोजेक्ट किया जाएगा, ये प्रोजेक्ट करने के लिए कौन सा टेक्निक्स या कौन सा तरीका हम लोग यूज़ करेंगे, बहुत सारा तरीका होता है, बहुत सारा टेक्निक्स होता है, ये कौन सा टेक्निक यूज़ करेंगे ये प्रोजेक्ट को करने के लिए, ये प्रोजेक्ट करने के लिए प्रीवियस कोई नॉलेज चाहिए क्या, अगर कुछ प्रीवियस नॉलेज चाहिए तो कौन क्या क्या नॉलेज चाहिए ये करने के लिए, इसके लिए स्पेशल कुछ स्किल चाहिए क्या, अगर कुछ स्पेशल स्किल चाहिए तो ये क्या क्या स्किल चाहिए, कैसे टाइप का स्किल चाहिए, ये सब का ये सब को राइट डाउन करना है प्लानिंग के, जब प्लानिंग करेंगे। उसके बाद कितना टाइम लगेगा ये प्रोजेक्ट करने के लिए, तो ये टाइम कब कितना टाइम लगेगा, कितना रुपया लगेगा, ये भी बजटिंग भी प्लानिंग के अंदर ही आ जाता है। उसके बाद
ये जो हम लोग प्रोजेक्ट करेंगे ये करने के लिए हम लोग स्टूडेंट के साथ स्टूडेंट और वर्क एडुकेशन टीचर दोनों मिलके ही कर पाएगा या दूसरे किसी लोगों का हेल्प चाहिए। अगर दूसरे टीचर का हेल्प चाहिए तो वो कौन है उसका एक लिस्ट या दूसरा कोई आदमी जो ये काम में एक्सपर्ट है वो प्रोफेशनली ये काम करता है उसको बुलाना चाहिए। तो ऐसा कोई चाहिए तो वो कहाँ से आएगा, ये सब का प्लानिंग करना है। उसके बाद ये काम करने के बाद इसका इवैल्यूएशन करना है, तो ये इवैल्यूएशन हम लोग कैसे करेंगे। उसके बाद ये प्रोडक्शन जो होगा उसका एक एग्जीबिशन करना है, उसको सेल करना है, उसका तरीका क्या होगा, ये सब प्लानिंग के अंदर आ जाता है। उसके बाद आता है टाइम एलोकेशन। टाइम एलोकेशन मतलब क्या है बोलो तो, एलोकेशन जो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। कैसे मतलब वर्क एडुकेशन का क्या है, जो भी प्रोजेक्ट है वो एक स्पेसिफिक टाइम के अंदर ख़त्म करना पड़ता है। ये अगर हम लोग ये 2 दिन का प्रोजेक्ट है या 1 दिन का प्रोजेक्ट है या 7 दिन का प्रोजेक्ट है, ऐसे ऐसे इसका टाइम को फिक्स करना है। और क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा वर्क एडुकेशन का जो क्लास रहता है वो एकदम एंड में दिया जाता है, स्कूल का एंड के टाइम, लास्ट पीरियड या लास्ट 2 पीरियड में, ऐसे टाइम में दिया जाता है। तो क्या होता है, स्टूडेंट लोग टायर्ड हो जाता है सारा दिन के बाद। उसके बाद उन लोगों को देखे ऐसा कुछ फिजिकल वर्क या ऐसा कुछ काम कराने में बहुत ही प्रॉब्लम आ जाता है। तो इसीलिए क्या है, ये अगर पीरियड अगर 3rd या 4th पीरियड में हो तो फ्रेशली स्टूडेंट ये काम कर सकता है। ये बात डिस्कस करना है टाइम एलोकेशन के टाइम में ही। और दूसरा बात क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा 1 पीरियड अगर दिया जाता है, एक आज 1 पीरियड है, 2 दिन बाद और 1 पीरियड है, ऐसा ना करके अगर वर्क एडुकेशन के लिए एक साथ 2 पीरियड एक ही दिन में, 3rd और 4th पीरियड एक साथ दे दिया गया, तो क्या है काम करने के लिए बहुत टाइम लग जाता है। तो ये 2 पीरियड में वो लोग धीरे धीरे ठीक ठाक काम कर सकेगा। और तीसरा क्या है, वर्क एडुकेशन के लिए कुछ नॉलेज चाहिए होता है। कुछ अगर हम लोग सोप मेकिंग कर रहे हैं, सोप मेकिंग करने के लिए पहले तो कोई सोप मेकिंग देखा नहीं, इसीलिए अगर कोई सोप फैक्ट्री में जा पाए, हाँ कोई फील्ड विजिट कर पाए, हाँ तो क्या है वो फैक्ट्री के में क्या होता है, कैसे काम होता है, ये सब अगर हम लोग देख पाए तो वो प्रोजेक्ट करने में इजी हो जाएगा। तो इसीलिए क्या है, फील्ड विजिट में बाहर जाना पड़ता है, उसके लिए सारा दिन चला जाता है या हाफ डे चला जाता है। इसके लिए एक सैटरडे को पकड़ लेना चाहिए, किसी भी सैटरडे में अगर हम लोग ऐसे प्लान कर सकते हैं जाके दूसरा किसी फैक्ट्री या कोई वर्कशॉप में जाके हम लोग देखे काम करना, उसके बाद उसको आके स्कूल में अप्लाई कर सकते हैं। और लास्ट जो है वो है क्या है, ये जो प्रोडक्शन होने के बाद इसको तो एग्जीबिशन करना है, एग्जीबिशन के लिए 1 दिन या 2 दिन चला ही जाता है। तब स्कूल में क्या है, कुछ रेगुलर जो क्लास होता है वो हो नहीं पाता है। तो इसीलिए वो 2 दिन एकदम सब लोग अगर इन्वॉल्व हो, सब लोग काम करें, ये कौन सा 2 दिन होगा, या कोई ऐसा भी हो सकता है कुछ फाउंडेशन डे के दिन हो सकता है ये एग्जीबिशन, ऐसा हो सकता है कुछ सरस्वती पूजा के दिन हो सकता है एग्जीबिशन, तो क्लास हैम्पर नहीं हो पाएगा। तो 2-3 दिन ये सब को लेके सब लोग बिजी रहेगा। तो ऐसे ही मतलब ऐसे करके ही करना पड़ता है। तो थर्ड तब उसके बाद 5th पॉइंट आता है, मटेरियल एंड इक्विपमेंट। मटेरियल एंड इक्विपमेंट, किसी भी वर्क प्रोजेक्ट को करने के लिए बहुत सारा मटेरियल चाहिए, बहुत सारा इक्विपमेंट्स चाहिए। तो क्या है, जो एक्सपोजर स्टेज है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट होता है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा वो वेस्ट मटेरियल से करते हैं काम, तो मटेरियल मिल ही जाता है, वेस्ट मटेरियल मिल ही जाता है। लेकिन जब इन्वॉल्वमेंट स्टेज में आ जाता है तब होता है दिक्कत शुरू, क्योंकि उसमें जो जो प्रोजेक्ट हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेक्ट हम लोग सिलेक्ट करते हैं उसका सारा रॉ मटेरियल्स अवेलेबल नहीं होता है मार्केट में। तो ये चीज़ को दिमाग में रख के करना है, हमारा स्कूल कहाँ है, उसका सराउंडिंग मार्केट में क्या चीज़ अवेलेबल है, उसको दिमाग में रख के अगर हम लोग ये प्रोजेक्ट सिलेक्ट करें तो रॉ मटेरियल मिल जाएगा। और इक्विपमेंट्स, इक्विपमेंट्स क्या होता है, बहुत सारा इक्विपमेंट्स जो है ये बहुत बहुत इक्विपमेंट्स चाहिए वर्क एडुकेशन के लिए। तो हम लोग क्या है, काम करने के लिए बहुत इक्विपमेंट्स खरीदना पड़ता है, हाँ
बहुत सारा इक्विपमेंट्स खरीदना पड़ता है, उसके बाद काम करने के बाद वो मेंटेनेंस भी करना है, काम किया और इक्विपमेंट्स को खराब करने के लिए छोड़ दिया, ऐसा नहीं है। ये इक्विपमेंट्स को भी स्टोर करना है, उसको साफ सुथरा रखना है, अगर कोई ब्रश यूज़ करते हैं ब्रश को अच्छे से धोना है, सीजर यूज़ करते हैं तो सीजर में अगर मतलब कलर लग गया है उसको साफ करना है, ऐसे साफ करके इसको मेंटेनेंस भी करना है। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है मटेरियल्स और इक्विपमेंट्स के लिए। इक्विपमेंट्स तो बार बार ख़रीदा नहीं जाता है, एक बार ही खरीदा जाता है, हाँ, और ज़रूरत का प्रोजेक्ट के हिसाब से एक दो इक्विपमेंट्स अगर लगेगा तो खरीद सकते हैं, हाँ, तो ऐसे करके ही ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं। तो नेक्स्ट जो सिक्स पॉइंट मतलब सिक्स और लास्ट पॉइंट है वो है डिस्पोजल ऑफ फिनिशिंग प्रोडक्ट, डिस्पोजल ऑफ फिनिशिंग प्रोडक्ट। ये जो है मेनली ये है कैसे हम लोग फिनिशिंग प्रोडक्ट जो है उसको हम लोग एग्जिबिट करें, उसको कुछ पेरेंट्स को बुला के हम लोग एग्जिबिट कर सकता है, किसी भी फेस्टिवल में हम लोग एग्जिबिट कर सकता है। बहुत मतलब ये जो प्रोडक्शन को एग्जिबिट करना और मार्केटिंग करना और बेचना, इसके पीछे बहुत सारा रीज़न है। क्या है बोलो तो, क्या है, हर एक साल एग्ज़ाम के टाइम में बहुत सारा प्रोडक्शन हो जाता है, उसके बाद उसको किसी भी रूम में डंप करके रख दिया जाता है, ऐसे साल के बाद एक साल दो साल तीन साल करते करते बहुत सारा सामान आ जाता है। वो क्या है बोलो तो, एक उसके उससे क्या होता है, मेनली जो होता है वो इकोनॉमिकल तो एक वेस्टेज है ही, बहुत सारा पैसा खराब हो जाता है। उसके बाद क्या है, स्टूडेंट लोगों का भी मोरली उसका वेस्टेज हो जाता है, उसका जो वैल्यू भी वेस्टेज हो जाता है, क्योंकि वो कुछ क्रिएटिव काम किया या कुछ प्रोडक्शन किया तो वो फेंक दिया गया या पढ़ के खराब हो रहा है, सड़ रहा है। तो ये देखने से क्या होता है, स्टूडेंट का भी मोरल वैल्यू जो है वो काम करने के पीछे जो इच्छा है वो खराब हो जाता है। तो इसीलिए क्या है, उसको अगर हम लोग बेच दिया या कुछ एक फेयर के जैसा बना, एक मेला किया स्कूल में, बहुत सारा गार्जियन को बुलाया, सोसाइटी का बहुत पीपल को बुलाया, जो हायर लेवल में किसी भी ऑफिसर को बुला सकते हैं, ऐसा बहुत सारा दूसरा स्कूल से बुला सकते हैं, हेड सर को या ऐसा कुछ बुला के क्या है, अगर वो बेच सकते हैं हम लोग तो पर के घर मैंने मतलब वेस्ट नहीं होगा, हाँ, ये चीज़ ध्यान में रखना है। तो इसीलिए क्या है बोलो तो, इसके पीछे तीन चीज़ को दिमाग में रख के अगर हम लोग ये प्रोजेक्ट सिलेक्ट करें, एक चीज़ क्या है, स्टूडेंट का यूज़फुल हो, अगर ये जो प्रोजेक्ट है उसके जो प्रोडक्शन होगा वो स्टूडेंट का यूज़फुल हो सकता है, वो स्कूल के लिए यूज़ कर सकता है, स्कूल का कुछ या यूज़फुल सामान ये हो सकता है, तीसरा क्या है वो सोसाइटी का यूज़फुल हो सकता है। तो इसके लिए क्या है बोलो तो, एक मेन चीज़ है वर्क एडुकेशन का मेन चीज़ है, एक सर्वे करना, क्या ज़रूरी है सोसाइटी में, क्या ज़रूरी है स्टूडेंट के लिए, क्या ज़रूरी है अभी स्कूल में, क्या चाहिए। तो इसके हिसाब से अगर हम लोग एक सर्वे करके अगर कुछ काम करें तो क्या है, ऑटोमेटिकली क्या है, वो जो सामान हम लोग प्रोडक्शन करेंगे वो हम लोग बेच सकते हैं या किसी का यूज़ में ला सकते हैं, तो वो पर मतलब सर के खराब नहीं होगा। तो मतलब सिर्फ इवैल्यूएशन करके ही उसको छोड़ दिया गया ये नहीं है, ठीक है। तो ठीक है, आज और ज़्यादा मैं नहीं और ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा इसके बारे में, मुझे लगता है ये क्लियर हो गया तुम लोगों को, ठीक है। स्टे होम, बी सेफ, थैंक यू।